नमस्कार विद्यार्थी मित्रांनो आज आपण बघणार आहोत सोशल सायन्सवरील तीस महत्वपूर्ण प्रश्न तर चला सुरू करूया प्रश्न क्रमांक एक औपनिवेशक भारत में स्थायी बंदोबस्त का मुख्य उद्देश्य केवळ राजस्व तय करणार नाही था बल्कि ग्रामीण समाज की संरचना को बदलना भी था इस संदर्भ में सबसे उपयुक्त कथन कोणसा आहे परमानंट सेटलमेंट ऑप्शन ए यह किसानों को भूमि का पूर्ण स्वामी बनाकर कृषि में पूंजी निवेश को बढ़ावा देने की नीति थी ताकि वे बाजारोन्मुख उत्पादन करें ऑप्शन बी यह जमींदारों को राजस्व संग्रहकर्ता बनाकर ब्रिटिश शासन के प्रति निष्ठावान वर्ग तैयार करने की राजनीतिक रणनीति थी ऑप्शन सी इसका उद्देश्य कृषि उत्पादन घटाकर औद्योगिक श्रमिकों की संख्या बढाना जिससे शहरों का विस्तार हो ऑप्शन डी केवळ प्रशासनिक सुविधा के लिए लागू किया गया था जिसका सामाजिक ढांचे कोई संबंध नहीं था मित्रांनो व्यवस्थित प्रश्न बघायचा आहे वॉच करायचा आहे त्यानंतर व्यवस्थित आपले ऑप्शन बघायचे आहेत आणि योग्य उत्तर काय राहणार आहे ते आपल्याला देण्याचा प्रयत्न करायचा आहे सोशल सायन्सवरील प्रश्न खास तुमच्यासाठी आणलेले आहेत मित्रांनो तर व्यवस्थित प्रत्येक प्रश्नाचं उत्तर देत चला आपण तीस प्रश्न घेणार आहोत एक पेपर सराव आपला होईल असं आपण करणार आहोत तर प्रत्येक प्रश्नाचे ऑप्शन कमेंट सेक्शनमध्ये काय राहणार आहे ते पाच सेकंद पूर्वी टाईप करत जा आणि नंतर व्हेरीफाय करत जा की आन्सर बरोबर आहे का म्हणून जेणेकरून तुमचा चांगला अभ्यास होईल मित्रांनो चॅनलवर नवीन असाल तर सबस्क्राईब करा आणि व्हिडिओला लाईक देखील करा या प्रश्नाचं योग्य उत्तर राहणार आहे मित्रांनो ऑप्शन क्रमांक बी तुम्ही बघू शकता प्रश्न क्रमांक दोन मानसून प्रणाली केवल पवनों की दिशा बदलने की प्रक्रिया नहीं है बल्कि इसमें समुद्र स्थल भिन्नता और जेट स्ट्रीम की भूमिका भी महत्वपूर्ण होती है निम्न में से कौन सा कथन मानसून की जटिलता को सही दर्शाता है ऑप्शन ए मानसून केवल भूमध्य रेखीय निम्न बदापट्टी के खिसकने से उत्पन्न होता है ऑप्शन बी मानसून का संबंध आई टी सी तिब्बती पठार के तापमान और उपोष्ण कटिबंधीय जेट से उप संयुक्त रूप से होता है ऑप्शन सी मानसून केवल बंगाल की खाड़ी की नमी पर निर्भर करता है अन्य कारकों का योगदान नगण्य है ऑप्शन डी मानसून पश्चिमी विक्षोभों का ही एक रूपांतरित रूप है भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार केवल नागरिक स्वतंत्रता तक सीमित नहीं है बल्कि सामाजिक न्याय की अवधारणा से भी जुड़े हैं इस दृष्टि से सही कथन चुनिए ऑप्शन ए मौलिक अधिकार केवल राज्य मनमानी से नागरिकों की रक्षा करते हैं सामाजिक असमानता से नहीं ऑप्शन बी मौलिक अधिकार और राज्य के नीति निदेशक तत्वों का कोई वैचारिक संबंध नहीं है ऑप्शन सी मौलिक अधिकार व्यक्ति की गरिमा और समानता को संवैधानिक आधार प्रदान करते हैं ऑप्शन डी मौलिक अधिकार केवल उच्च वर्ग के हितों की रक्षा के लिए बनाए गए हैं मित्रों व्यवस्थित प्रश्न बघायचा आहे वॉच करायचा आहे आणि काय ऑप्शनपैकी आपले व्यवस्थित उत्तर राहणार आहे ते देण्याचा प्रयत्न करायचा आहे तीस प्रश्नाची आपली चांगली प्रॅक्टिस प्रॅक्टिस होणार आहे मित्रांनो चॅनलला सबस्क्राईब के नसे केलं नसेल तर सबस्क्राईब करावे आणि व्हिडिओला लाईक ला करावे हा प्रश्न आहे मित्रांनो आणि योग्य उत्तर राहणार आहे आपलं ऑप्शन क्रमांक सी प्रश्न क्रमांक चार भारत में गरीबी को केवल आय की कमी के रूप में नहीं देखा जाता बल्कि बहुआयामी समस्या माना जाता है इस संदर्भ में सही कथन कौन सा है ऑप्शन ए गरीबी केवल न्यूनतम उपभोग व्यय से नीचे रहने वाले की स्थिति है ऑप्शन बी गरीबी का आकलन शिक्षा स्वास्थ्य और जीवन स्तर जैसे संकेतकों से भी किया जाता है ऑप्शन सी गरीबी रेखा का निर्धारण केवल शहरी क्षेत्रों के लिए होता है ऑप्शन डी गरीबी केवल बेरोजगारी का प्रत्यक्ष परिणाम है मित्रों आपका प्रश्न है ये अपने ऑप्शन है बघायचं आहे काय उत्तर राहणार आहे मित्रांनो आपण जी सिरीज चालू केलेली आहे जर ती सिरीज तुम्हाला आवडत असेल सिरीज म्हणलं मी तर कमेंट कमेंटमध्ये वाई यस नक्की टाईप करा मित्रांनो योग्य उत्तर आहे ऑप्शन क्रमांक बी प्रश्न क्रमांक पाँच एक छात्र सामाजिक विज्ञान की कक्षा में लोकतंत्र पढ़ाते समय केवल परिभाषाएं रटवाने के बजाय छात्रों से वर्तमान समाचारों पर चर्चा करवाता है यह किस शिक्षण सिद्धांत को दर्शाता है ऑप्शन ए यह व्यवहारवादी दृष्टिकोण है जहाँ केवल पुरस्कार दंड से सीख होती है ऑप्शन बी यह रचनावादी दृष्टिकोण है जिसमें छात्र अपने अनुभव से ज्ञान का निर्माण करते हैं ऑप्शन सी यह केवल परीक्षा केंद्रित पद्धति है जिसमें तथ्य ही महत्वपूर्ण होते हैं ऑप्शन डी यह निष्क्रिय अधिगम की प्रक्रिया है जहाँ छात्र श्रोता मात्र होते हैं प्रश्न क्रमांक पांच ऑप्शन ए बी सी डी उत्तर दया जाए मित्रानों पॉज कराया जाए व्यवस्थित वाचा जाए विचार कराया जाए उत्तर दया योग्य उत्तर है मित्रानों यह रचनावादी दृष्टिकोन है जिसमें छात्र अपने अनुभव से ज्ञान का निर्माण करते हैं प्रश्न क्रमांक सहा सामाजिक विज्ञान में मानचित्र कार्य करवाते समय शिक्षक केवल सही उत्तर पर अंक देने के बजाय प्रक्रिया तर्क और प्रस्तुति को भी महत्व देता है यह किस प्रकार के मूल्यांकन को दर्शाता है ऑप्शन ए समापनात्मक मूल्यांकन जिसमें केवल अंतिम परिणाम देखा जाता है ऑप्शन बी निर्माणात्मक फॉर्मेटिव मूल्यांकन जो सीखने की प्रक्रिया को सुधारने में सहायक होता है ऑप्शन सी मानकीकृत परीक्षण आधारित मूल्यांकन ऑप्शन डी केवल वस्तुनिष्ठ प्रश्नों पर आधारित मूल्यांकन मित्रों का उत्तर देने का प्रयत्न करा प्रश्न क्रमांक सहा उत्तर देना तो प्रयत्न करा मित्रों योग्य उत्तर निर्माणात्मक मूल्यांकन जो सीखने की प्रक्रिया को सुधारने में सहायक होता है प्रश्न क्रमांक सात भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में स्वदेशी आंदोलन केवल आर्थिक बहिष्कार नहीं था बल्कि सांस्कृतिक पुनर्जागरण से भी जुड़ा था इस कथन का सबसे तार्किक समर्थन कौन सा करता है ऑप्शन ए स्वदेशी केवल विदेशी कपड़ों के बहिष्कार तक सीमित था ऑप्शन बी स्वदेशी आंदोलन ने भारतीय भाषा शिक्षा और कला को राष्ट्रीय पहचान से जोड़ा ऑप्शन सी स्वदेशी का उद्देश्य केवल ब्रिटिश कंपनियों को नुकसान पहुंचाना था ऑप्शन डी स्वदेशी आंदोलन का ग्रामीण समाज से कोई संबंध नहीं था उत्तर दिया मित्रों मित्रों सीरीज आड़े तो कमेंट मे वाईस टाइप करा हा वीडियो जर तुम्हारा उपयुक्त लाइक करा मित्रों

ऑप्शन सी जनसंख्या केवल जलवायु पर निर्भर करती है ऑप्शन डी सभी मैदान क्षेत्रों में समान जनसंख्या घनत्व होता है प्रश्न क्रमांक आठ उत्तर दया मित्रों योग्य उत्तर औद्योगिकरण परिवहन और शहरीकरण ने जनसंख्या को कुछ क्षेत्रों में केंद्रित किया प्रश्न क्रमांक नौ यदि किसी लोकतंत्र में चुनाव नियमित होते हैं लेकिन नागरिक भागीदारी कम हो जा रही है तो यह किस प्रकार की चुनौती को दर्शाता है ऑप्शन ए लोकतंत्र पूर्णतः मजबूत हो रहा है ऑप्शन बी लोकतंत्र केवल संस्थागत है व्यावहारिक नहीं ऑप्शन सी नागरिकों की राजनीतिक चेतना अत्यधिक बढ़ रही है ऑप्शन डी चुनावी प्रणाली पूरी तरह निष्पक्ष हो चुकी है प्रश्न क्रमांक नौ से उत्तर देते मित्रों योग्य उत्तर लोकतंत्र केवल संस्थागत है व्यवहारिक नहीं प्रश्न क्रमांक दहा यदि किसी देश में आर्थिक विकास दर ऊंची है परंतु बेरोजगारी भी लगातार बढ़ रही है तो यह स्थिति किस समस्या की ओर समस्य संकेत करती है ऑप्शन ए यह पूर्ण रोजगार की स्थिति है ऑप्शन बी यह जॉबलेस ग्रोथ की स्थिति है ऑप्शन सी यह मुद्रास्फीति का परिणाम है ऑप्शन डी यह केवल जनसंख्या वृद्धि के कारण है यह जॉबलेस ग्रोथ की स्थिति है उत्तर प्रश्न क्रमांक अठारह एक शिक्षक सामाजिक विज्ञान की कक्षा में छात्रों से किसी ऐतिहासिक घटना पर बहस करवाता है जहां वे पक्ष और विपक्ष दोनों में तर्क देते हैं यह किस कौशल का विकास करता है ऑप्शन ए केवल स्मरण शक्ति ऑप्शन बी भावनात्मक प्रतिक्रिया ऑप्शन सी आलोचनात्मक और तार्किक सोच ऑप्शन डी केवल पाठ्य के पुस्तक आधारित उत्तर योग्य उत्तर मित्रों आलोचनात्मक और तार्किक सोच ऑप्शन सी मित्रों प्रत्येक प्रश्न का तो उत्तर देता है अपने किती गुण आपल्याला येणार आहे ते शेवटला सांगायचं आहे तीस प्रश्नापैकी प्रश्न क्रमांक बारा यदि शिक्षक सामाजिक विज्ञान केवल सही उत्तर नाही तर्क स्त्रोत और दृष्टिकोन को देता आहे तो यह किस प्रकार के मूल्यांकन को दर्शाता आहे ऑप्शन ए केवल समापनात्मक मूल्यांकन ऑप्शन बी स्मृती आधारित मूल्यांकन ऑप्शन सी समग्र मूल्यांकन ऑप्शन डी वस्तुनिष्ठ परीक्षण आधारित मूल्यांकन मित्रांनो काय उत्तर राहणार आहे सांगायचं आहे प्रश्न क्रमांक बाराचं उत्तर ए बी सी डी पैकी का रहना है ऑप्शन कमेंट मे टाइप करा आप योग्य उत्तर है समग्र मूल्यांकन ऑप्शन सी प्रश्न क्रमांक तेरा भारत में अठारह के विद्रोह को केवल सैनिक असंतोष करना अधूरा विश्लेषण होगा निम्न में से कौन सा विकल्प इस विद्रोह की व्यापक सामाजिक राजनीतिक प्रकृति को सबसे सटीक रूप में दर्शाता है ऑप्शन ए यह केवल सैनिकों का तात्कालीन क्रोध था जिसका जनता से कोई संबंध नहीं था ऑप्शन बी इसमें जमींदार किसान और परंपरागत शासक वर्ग भी अपनी खोई हुई सत्ता के लिए जुड़े ऑप्शन सी यह पूरी तरह धार्मिक भावनाओं पर आधारित विद्रोह था ऑप्शन डी यह केवल दिल्ली और उसके आसपास सीमित रहा उत्तर दिया मित्रों प्रश्न क्रमांक तेरह व्यवस्थित बगाया पॉज कराया ऑप्शन व्यवस्थित बगाया पॉज कराया उत्तर दिया योग्य उत्तर इसमें जमीदार किसान और परंपरागत शासक वर्ग भी अपनी खोई हुई सत्ता के लिए जुड़े प्रश्न क्रमांक चौदह भारत में कृषि के क्षेत्रीय स्वरूप में विविधता का मुख्य कारण केवल जलवायु नहीं है निम्न में से कौन सा विकल्प इस विविधता की व्याख्या सबसे सटीक करता है ऑप्शन ए केवल मानसून की अनिश्चितता कृषि पैटर्न को तय करती है ऑप्शन बी मुर्दा सिंचाई बाजार और तकनीक के संयुक्त प्रभाव से कृषि का क्षेत्रीय स्वरूप बनता है ऑप्शन सी सभी राज्यों में एक ही प्रकार की कृषि की जाती है ऑप्शन डी कृषि का स्वरूप केवल परंपरा पर आधारित होता है प्रश्न क्रमांक चौदह व्यवस्थित उत्तर देने का प्रयत्न करा मित्रों ऑप्शन ए बी सी डी योग्य उत्तर मृदा सिंचाई बाजार और तकनीक के संयुक्त प्रभाव से कृषि का क्षेत्रीय स्वरूप बनता है प्रश्न क्रमांक पंद्रह यदि किसी देश में मीडिया स्वतंत्र है लेकिन कॉर्पोरेट दबाव के कारण मुद्दों का चयन पक्षपात पूर्ण हो रहा है तो यह लोकतंत्र की किस समस्या को दर्शाता है ऑप्शन ए लोकतंत्र की पूर्ण सफलता ऑप्शन बी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का वास्तविक शरण ऑप्शन सी नागरिक चेतना का अत्यधिक विस्तार ऑप्शन डी राज्य की तटस्थता की पूर्णता प्रश्न क्रमांक पंद्रह अपन अर्ध्या मे आर वीडियो लाइक केसेल तो लाइक करा सीरीज आवड़े तो कमेंट मे वाईस नक्की टाइप करा चैनल सब्सक्राइब कर सहकार्य दाखवा मित्रों ऑप्शन बी आप उत्तर है अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का वास्तविक क्षण प्रश्न क्रमांक पंद्रह यदि किसी अर्थव्यवस्था में विकास दर बढ़ रही है लेकिन ग्रामीण शहरी असमानता भी तीव्र हो रही है तो यह किस प्रकार की विकास नीति का संकेत है ऑप्शन ए समावेशी विकास नीति ऑप्शन बी केवल शहरी केंद्रित विकास ऑप्शन सी संतुलित क्षेत्रीय विकास ऑप्शन डी मानव केंद्रित विकास मित्रों व्यवस्थित अभ्यास अभ्यासपर शंबर टकेवल के शहरी केंद्रित विकास प्रश्न क्रमांक सत्रह एक शिक्षक सामाजिक विज्ञान में छात्रों को स्वयं स्रोत खोजने डेटा इकट्ठा करने और निष्कर्ष निकालने देता है यह किस शिक्षण दृष्टिकोण को दर्शाता है ऑप्शन ए व्याख्यान प्रधान पद्धति ऑप्शन बी व्यवहारवादी दृष्टिकोण ऑप्शन सी रचनावादी दृष्टिकोण ऑप्शन डी केवल पाठ्यपुस्तक आधारित पद्धति संगा मित्रों प्रश्न क्रमांक सत्रह उत्तर प्रश्न क्रमांक सतरा उत्तर द्या मित्रांनो काय उत्तर राहणार आहे ते या प्रश्नाचं उत्तर आपल्याला आलंच पाहिजे ऑप्शन सी आपलं उत्तर आहे रचनावादी दृष्टिकोन प्रश्न क्रमांक अठरा शिक्षक सामाजिक विज्ञान केवल टेस्ट नाही बल्कि प्रोजेक्ट प्रस्तुती को भी मूल्यांकन का हिस्सा बनाता है तो यह किस सिद्धांत को दर्शाता है ऑप्शन ए मूल्यांकन से अलग प्रक्रिया आहे ऑप्शन डी केवल वस्तुनिष्ठ मूल्यांकन विश्वसनीय ऑप्शन सी सतत एवं व्यापक मूल्यांकन सी का सिद्धांत ऑप्शन डी केवल समापनात्मक मूल्यांकन उत्तर द्यायचंय मित्रांनो प्रश्न क्रमांक अठराचं काय राहणार आहे प्रश्न क्रमांक उत्तर मित्रांनो काय राहणार आहे किती योग्य उत्तर येत आहे ते चेक करत चला मित्रांनो ऑप्शन सी सतत व्यापक मूल्यांकन सी का सी, सिद्धांत प्रश्न क्रमांक एकोणीस औपनिवेशक शिक भारतात रेल्वे सॉरी मराठी झालो मित्रांनो ब्रिटिशांनी विनोदी करून म्हणून मांडला पण त्यामागे राजकीय आर्थिक उद्देशही होते खालीलपैकी कोणता पर्याय दुहेरी भूमिकेला सर्वात अचूकरीत्या स्पष्ट करतो मित्रों हा प्रश्न भगूंगा तुम्हें अन्य ऑप्शन पन बगा अन्य योग्य उत्तर पन भगन गया पूछता प्रश्न भगू प्रश्न क्रमांक बीस यदि किसी क्षेत्र में तेजी से शहरीकरण हो रहा है और वहाँ जल संकट बढ़ रहा बढ़ जा रहा है तो इसका सबसे तार्किक कारण क्या होगा क्या हो सकता है ऑप्शन ए शहरीकरण का जल संसाधनों से कोई संबंध नहीं होता ऑप्शन बी बढ़ती जनसंख्या कंक्रीटीकरण और भूजल दोहन जल संतुलन को बिगाड़ते हैं ऑप्शन सी केवल प्राकृतिक वर्षा में कमी ही इसका ही इसका कारण है ऑप्शन डी जल संकट केवल

ऑप्शन सी नागरिक स्वतंत्रता अत्यधिक बढ़ गई है ऑप्शन डी न्यायपालिका का हस्तक्षेप बहुत अधिक है योग्य उत्तर रूल ऑफ लॉ कमजोर है 22, है प्रश्न क्रमांक यदि सरकार सब्सिडी देती लेकिन उसका लाभ केवल वर सीमित वर्ग तक पहुंचता है तो यह किस समस्या को दर्शाता है ऑप्शन ए e, संसाधनों का कुशल वितरण ऑप्शन बी लक्षीकरण की विफलता ऑप्शन सी पूर्ण आर्थिक समानता ऑप्शन डी बाजार की स्वतंत्रता प्रश्न क्रमांक बाईस योग्य उत्तर टेटिंग की विफलता लक्षीकरण की विफलता प्रश्न क्रमांक एक शिक्षक सामाजिक विज्ञान में छात्रों को किसी सामाजिक समस्या पर स्वयं प्रश्न तैयार करने और समाधान खोजने को कहता है यह किस प्रकार के अधिगम को दर्शाता है ऑप्शन ए रटत अधिगम ऑप्शन बी खोज आधारित इंक्वायरी बेस्ड अधिगम ऑप्शन सी निष्क्रिय अधिगम ऑप्शन डी केवल व्याख्यान आधारित अधिगम प्रश्न क्रमांक ऑप्शन ए बी सी डी खोजने को कह रहा है मित्रों इंक्वायरी बेस्ड आधारित प्रश्न क्रमांक कक्षा में विभिन्न स्तर के के छात्रों लिए शिक्षक देता है ताकि सभी सीख सके यह किस सिद्धांत पर आधारित है ऑप्शन ए समान उपचार सिद्धांत ऑप्शन बी विभेदित शिक्षण ऑप्शन सी केवल प्रतिभाशाली छात्रों पर ध्यान ऑप्शन डी परीक्षा केंद्रित दृष्टिकोण प्रश्न व्यवस्थित वाचा ऑप्शन व्यवस्थित वाचा विचार करा आणि उत्तर द्या मित्रांनो त्याचपैकी किती उत्तर आपल्याला आले आहे ते पण सांगायचे आहेत आपल्याला शेवटी व्हिडिओला लाईक केला नसेल तर लाईक करा ही सिरीज आवडत असेल तर कमेंटमध्ये टाइप टाईप की पीडीएफ तुम्हाला टेलिग्राम चॅनलला मिळणार आहे आणि चॅनलला सबस्क्राईब करा योग्य उत्तर विवेदित शिक्षण प्रश्न क्रमांक पंचवीस औपनिवेशिक भारत में अंग्रेजों द्वारा लागू शिक्षा नीती कहा गया लेकिन उसके दीर्घकालीन प्रभाव मिश्रित रहे निम्न में से कौन सा कथन इस नीति की जटिलता को सबसे सटीक रूप में दर्शाता है ऑप्शन ए इसने केवल भारतीय परंपरागत ज्ञान को नष्ट किया और कोई सकारात्मक प्रभाव नहीं छोड़ा ऑप्शन बी इसने एक और आधुनिक सोच विकसित की तो दूसरी ओर औपनिवेशिक मानसिकता को भी मजबूत किया ऑप्शन सी यह पूरी तरह राष्ट्रवादी विचारधारा पर आधारित थी ऑप्शन डी इसका उद्देश्य केवल भारतीय भाषाओं का विकास करना था व्यवस्थित प्रश्न बगा वॉच करा व्यवस्थित ऑप्शन बगा वॉच करा उत्तर दया प्रश्नाच उत्तर है मित्रों इसने एक और आधुनिक सोच की को विकसित की और दूसरी ओर औपनिवेशिक मानसिकता को भी मजबूत किया प्रश्न क्रमांक सब्बीस यदि क्षेत्र में यदि किसी क्षेत्र में बड़े पैमाने पर खनन गतिविधियां बढ़ रही है तो वहां दीर्घकाल में कौन सा प्रभाव सबसे तर्क संगत रूप से देखने को मिलेगा ऑप्शन ए पर्यावरण संतुलन स्वतः ठीक हो जाएगा ऑप्शन बी भूमि क्षरण जल प्रदूषण और जैव विविधता में कमी आएगी ऑप्शन सी केवल रोजगार बढ़ेगा पर्यावरण अप्रभावित रहेगा ऑप्शन डी प्राकृतिक संसाधन अनंत बने रहेंगे प्रश्न क्रमांक सब्बीस ऑप्शन उत्तर जल, और में कमी आएगी। अधिकारों के प्रति जागरूक न हो तो यह स्थिति किस समस्या को दर्शाती है ऑप्शन ए लोकतंत्र पूरी तरह सफल है ऑप्शन बी नागरिक शिक्षा और राजनीतिक चेतना की कमी ऑप्शन सी संविधान का पूर्ण क्रियान्वयन ऑप्शन डी न्यायपालिका की अत्यधिक शक्ति मित्रांनो लवकरच सी टी टी पेपर कसा सॉल्व करायचा यावर ट्रिक कशा आहे यावर व्हिडिओ येणार आहे तर चॅनलला नक्की लाईक करा चॅनलला सबस्क्राईब करा व्हिडिओला लाईक करा आणि कमेंटमध्ये ई एस टाईप करा नागरिक शिक्षा व राजनैतिक चेतना की कमी योग्य उत्तर राहणार आहे यदि किसी देश की आर्थिक नीती में केवल जी डी पी वृद्धी पर जोर हो और मानव विकास उपेक्षित रहे तो यह किस प्रकार के विकास मॉडल को दर्शाता है ऑप्शन ए समावेशी विकास मॉडल ऑप्शन बी मानव केंद्रित विकास मॉडल, डी मॉडल प्रश्न शिक्षक सामाजिक विज्ञान में छात्रों को स्थानीय समुदाय की समस्याओं पर फील्ड स्टडी करवाता है और रिपोर्ट तैयार करवाता है यह किस शिक्षण दृष्टिकोण का उदाहरण है ऑप्शन ए केवल स्मृति आधारित अधिगम ऑप्शन बी अनुभवात्मक अधिगम ऑप्शन सी व्याख्यान प्रदान पद्धति ऑप्शन डी निष्क्रिय अधिगम व्यवस्थित प्रश्न बढ़ु उत्तर दिन मित्रों प्रश्न क्रमांक एक शेवट का प्रश्न यार है अनुभव भावा, अनुभवात्मक एक्सपेरिमेंटल अधिगम प्रश्न क्रमांक तीस शेवट प्रश्न है मित्रों यदि शिक्षक पढ़ाने के बाद अपनी कक्षा की कमजोरियों और सुधार की संभावनाओं पर स्वयं विचार करता है तो यह किस व्यावसायिक कौशल को दर्शाता है ऑप्शन ए केवल प्रशासनिक क्षमता ऑप्शन बी आत्मपरावर्तन रिफ्लेक्टिव प्रैक्टिस ऑप्शन सी परीक्षा केंद्रित दृष्टिकोण ऑप्शन डी अनुशासनात्मक निियंत्रण मित्रों का प्रश्न क्रमांक तीस से उत्तर दया तीस पैकी आप कितने गुण आम सगा वीडियोला लाइक करा चैनल सब्सक्राइब करा कमेंट करा सहकार्य करा मित्रों योग्य उत्तर आत्मपरावर्तन रिफ्लेक्टिव प्रैक्टिस मित्रांनो शेवटपर्यंत येण्यासाठी आपल्या सर्वांचे खूप खूप खुँ आभार थँक्यू लाईक करा शेअर करा कमेंट करा सबस्क्राईब करा आणि ट्रिकी व्हिडिओ कधी हवा आहे तुम्हाला ते थे सांगा थँक्यू मित्रांनो थँक्यू सो मच